तो ये देखो दोस्तों, ये सोनी का होम थिएटर है दोस्तों। इसमें साउंड नहीं आ रहा है दोस्तों, मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। देखिए दोस्तों, मैं ब्लूटूथ से कनेक्ट करके दिखा देता हूँ। सारे फंक्शन ओके है, लेकिन दोस्तों उसका साउंड बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने कनेक्ट कर लिया है ब्लूटूथ। अब हम प्ले करके दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने कनेक्ट कर लिया और साउंड प्ले भी कर दिया, लेकिन इसका कोई साउंड नहीं आ रहा है। तो हम देखने वाला है इस वीडियो में कैसे हम इसको ठीक कर पाएंगे दोस्तों। देखिए, इसको मैं खोल लेता हूँ दोस्तों। फिर से और करके कनेक्ट करके देखेंगे दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये हमिंग आ रहा है दोस्तों जब हम यहाँ पर टच कर रहे हैं दोस्तों। इसका मतलब दोस्तों ये जो हमारा एम्पलीफायर सेक्शन है दोस्तों, ये ओके है, लेकिन साउंड क्यों नहीं आ रहा है दोस्तों, ये हम देखेंगे इसमें। ये देखिए दोस्तों, देखो दोस्तों, एम्पलीफायर सेक्शन ओके है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, हमें साउंड सुनाई दे रही, हमिंग आ रहा है दोस्तों जब हम यहाँ पर यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैंने साउंड प्ले करके रखा है। ब्लूटूथ कनेक्ट भी हो चुका है, ये साउंड चल रहा है, लेकिन दोस्तों साउंड नहीं आ रहा है दोस्तों।
देखिए दोस्तों, यहाँ पर जब सिग्नल में डायरेक्ट बाईपास करके एम्पलीफायर को दे रहा हूँ दोस्तों, तो ये साउंड ऑन हो रहा है दोस्तों। यानी कि दोस्तों प्रॉब्लम कहाँ पर होगा हम देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, में जो सिग्नल आ रहा है वो डायरेक्ट में बाईपास करके जब दोस्तों मैं सिग्नल बाईपास करके डायरेक्ट एम्पलीफायर को मैं दे रहा हूँ दोस्तों, ये ऑन हो रहा है, मतलब साउंड आ रहा है दोस्तों। तो प्रॉब्लम कहाँ हो सकता है दोस्तों, यहाँ पर देखें। जो सिग्नल है यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये हमारे सिग्नल यहाँ पर आ रहे हैं, उसके बाद यहाँ से रिटर्न होकर एम्पलीफायर को जा रहे हैं। ये इस ऐसे है दोस्तों। यहाँ पर देखें, देखो दोस्तों, जब हमारा सिग्नल जो सिग्नल आ रहे हैं राइट और लेफ्ट सिग्नल आ रहे हैं दोस्तों, ये डायरेक्ट इस यहाँ से होकर के यहाँ से दोस्तों देखो दोस्तों, यहाँ इस आईसी में आ रहे हैं दोस्तों सिग्नल। उसके बाद यहाँ से निकल कर दोस्तों इस एम्पलीफायर को जा रहे हैं। मतलब दोस्तों ये होगा कि दोस्तों ये आईसी ख़राब होगा, या फिर देखिए दोस्तों इसका यहाँ पर सप्लाई भी आ रहा है। तो मेरे हिसाब से दोस्तों ये आईसी जो है ख़राब होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ से साउंड बंद करके एम्पलीफायर को जा रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर जो हमारा साउंड प्रोसेसर आईसी था दोस्तों, मैंने रिमूव कर दिया यहाँ से। और ये देखिए दोस्तों, लेफ़्ट चैनल को डायरेक्ट मैंने बाईपास करके एम्पलीफायर को दे दिया है दोस्तों। यहाँ पर देखिए, यहाँ से मैंने लेफ़्ट चैनल को, ये सिर्फ मैंने लेफ़्ट चैनल को ही यहाँ पर कनेक्ट किया है दोस्तों। तो यहाँ पर हमें लेफ़्ट चैनल का ही साउंड मिलेगा। दोनों चैनल को हमें कनेक्ट करना पड़ेगा यहाँ पर, तभी दोनों चैनल में आउटपुट मिलेगा दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, मैं आपको म्यूज़िक ऑन करके चालू करके दिखा देता हूँ दोस्तों। हम देखिए दोस्तों, साउंड भी आ रहा है। ये देखिए दोस्तों, हमारा साउंड आ चुका है। ऐसे देखिए दोस्तों, बाईपास किया है मैंने, लेफ्ट चैनल को बाईपास किया है फिलहाल। मैं बाद में कर लेता हूँ दोनों चैनलों को, राइट और लेफ्ट को। देखिए दोस्तों, मेरे
देखा तो हम किस तरह से बाईपास करेंगे राइट और लेफ्ट चैनल को। साउंड प्रोसेसर को निकल गई, देखिए मैंने यहाँ पर निकाल दिया है ये। लेकिन दोस्तों अगर साउंड प्रोसेसर ऐसी होता है तो उसका रिजल्ट और होता है। इसका रिजल्ट में थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ेगा दोस्तों, लेकिन ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। ये देखिए आपके सामने साउंड बज रहा है।